हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हमारे नए व्लॉग में स्वागत है। तो हम पहुंच चुके हैं ऋषिकेश और ऋषिकेश में हम रुके हैं तपोवन एक होटल में जिसका नाम है श्रीधर रिज़ॉर्ट। यहाँ पर काफ़ी अच्छी आपको फैसिलिटीज़ मिल जाएंगी। ये है रूम यहाँ का जिसमें डबल बेड है और ये देखिए आपको काफ़ी लो बजट में यहाँ पे रूम मिलने वाला है। सामने विंडो भी आपको मिलेगी और विंडो से आप बाहर बालकनी में व्यू देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा व्यू है पहाड़ों का। और ये है वॉशरूम। वॉशरूम भी आपको दिखा देते हैं, काफ़ी नीट एंड क्लीन है। तो इस तरीके से आपको यहाँ फैसिलिटी मिलेगी। काफ़ी अच्छा होटल है। तो दोस्तों कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।